एक समय की बात है। एक घने जंगल में एक पुराना पेड़ था जिस पर एक बंदर रहता था। वो पेड़ उसका सबसे अच्छा दोस्त था। फल देता, छांव देता, बारिश से बचाता। सालों तक दोनों की दोस्ती गहरी रही। एक दिन जंगल में इंसान आ गए, पेड़ काटे जाने लगे। बंदर ने रोते हुए अपने पेड़ से कहा, चल भाग चलते हैं। लेकिन पेड़ कहीं नहीं जा सकता था। आखिरकार पेड़ काट दिया गया। अब बंदर उस जगह आता है जहां उसका दोस्त था। सिर्फ एक ठूठ बचा है। वो बैठकर उसे निहारता है और चुपचाप रोता है। पल पल जीना मुहाल मेरा तेरे बिन